गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, लेट्स कंटिन्यू विद द चैप्टर डेटा हैंडलिंग। आई केप्ट माय बुक। सेकंड लास्ट बॉय स्टैंड अप। व्हाट इज योर नेम? किरत पाल। व्हाट इज द प्रॉब्लम? फॉर व्हाट यू हैव कम टू स्कूल? फॉर क्रिएटिंग इन डिस्टर्बेंस इन द क्लास? देन व्हाट आर यू डूइंग? Thank you. Nate, what is the problem? पहले तो आप बिल्कुल नहीं बोलते थे, तो आप मारोगे, इग्नोर करो और मुझे बताओ। ये ऐसे ही है, जो बच्चे जैसे थे वैसे उन्होंने वैसे बिहेव करना। आप तो अच्छे बच्चे हो ना, जितना मैंने ऑब्जर्व किया मेरे हिसाब से तो वो अच्छा ही है, और जितना मैंने आपको ऑब्जर्व किया आप नॉटीएस्ट हो। Nobody will move now in my class. Sit down. Take out your books. Where is your book? Who is without book in the class? Stand up. Manik, I'll throw you out. All right. So 3.1 we were discussing yesterday. Sixth question we did. Sixth question हो गया था, होमवर्क दिया था, ठीक है। See the seventh question. In the seventh, let me speak. In seventh question also you have to find the mean. So mean, now every one of you know how to find the mean. First of all you need to write the formula, then sum of observation over number of observations. Have you done seventh question? Yes sir. Maine homework diya tha. Okay, jinhone nahi kiya wo kar lena seventh question. Theek hai, kar liya to very good. Now come to the next question. Question number 8. The rainfall in a city on 7 days of a certain week was recorded as follows. Find the range of the rainfall in the above data. Now see beta. Range, you know, maximum value minus minimum value. Pure week ke rainfall ki kitne rainfall hui uski recording hai. What problem? It is your water bottle. Are you out of your mind, Samrat? You are sharing the water bottle. Bench aage karo. Nobody will share anything, beta, especially water bottle, not at all. No, beta, no. So, range, first part. Anji, beta. What is the maximum value? 20.5. And what is the minimum? 0.0. So the answer is 20.5. Now mean? 5.9. Mean ka bete. Now I'm not going to write the formula, but in exam, if the question of mean comes, always you have to write the formula. Sum of all observation over number of observation. Likh lo. Bhul jaoge nahi to. Sum of observations over number of observations 0.0 plus 12.2 plus 2.1 plus 0.0 plus 20.5 plus
5.5 plus 1.0. And how many numbers are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6 divided by 7. Sum kitna aa raha hai, who will tell? 41.3 divided by 7. Is it 41.3? 5.9 millimeter. Is any Harman in our class? No. Note down. कोई बात नहीं, वो बाद में किसी से देख लेगा, ठीक है? हाँ जी बेटा. On how many days was the rainfall less than the mean rainfall? Mean rainfall is 5.9. 5.9 से कम कितने दिन रेनफॉल होती है? 1, 2, 3, 4, 5. So write down the answer, third part, 5 days. क्या नहीं समझ आया? क्या नहीं समझ आया? मीन कितने? 5.9. वो पूछ रहे हैं कितने दिन रेनफॉल जो है वो मीन रेनफॉल से कम हुई है, मतलब कितने दिन जो वैल्यू है वो 5.9 से कम है. कितने दिन है देखो, लेट हिम कैलकुलेट. सी, क्यों? 0.0 0.0 दो दिन, मंडे थर्सडे वेडनेसडे को 2.1 तीन दिन, सैटरडे को 5.5, दैट इज आल्सो स्मॉलर देन 5.9 देन संडे. So total 5 days. Any doubt to anyone? Next question. 9th question. The height of 10 girls were measured in centimeter and the result are as follows. What is the highest? Book mein likh lo. 151. Height of the tallest girl is 151. 1 minute bete, 1 minute. What is the height of the shortest girl? Write down in the book itself. 128 centimeter. Range. 23 centimeter. Highest minus lowest. Highest हमने बोल लिखा है, अभी lowest लिखा है, तो range is. Samrat, what is the formula of range? बोल, कोई बोले ना. Range का formula.
हो गया, रोज रेंज फॉर्मूला आपको करवाया जा रहा है, फिर भी आपको पता क्या बात है। सो रेंज एवरीवन नाउ नो, ठीक है, देन मीन, ये होमवर्क है आपका, अभी करो, चलो फाइंड आउट द मीन इन फोर्थ पार्ट, हरी अप, जिसने नहीं किया वो करो, फाइन, जिसने फोर्थ पार्ट का मीन अभी तक नहीं निकाला सारे बच्चे करो, शाबाश। करिए बेटे, कितना आया मीन बेटा, 141.4 centimeters, राइट। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट पार्ट, हाउ मेनी मीन आया हमारे पास 141.4, हाउ मेनी गर्ल्स हैव हाइट मोर देन द मीन हाइट 141.4 से, 1, 2, 3, 4 and 5, सो द आंसर टू द फिफ्थ पार्ट इज 5। कितनी गर्ल्स हैं जिनका जिनकी हाइट जो है वो मीन से ज्यादा है, 5। सो इज दिस क्वेश्चन इजी, सच क्वेश्चन कम्स इन 5 marks, सीधा 1 mark फॉर ईच पार्ट एंड इन योर दिस एग्जाम्स। अब काफी बच्चे क्लास में हैं बेटा, आप मुझे बताओ, आपको एक्सपोनेंट्स एंड पार्ट्स में सिंपलीफाई के क्वेश्चंस करवाए थे, और आपको ये भी बोला था कि बेटा लॉ नहीं लिखा हो तो सीधा इसको खोल के सिंपलीफाई कर देना, बोला था, और पता नहीं कितनी बार करवाया था, सीधा सीधा 5 marks में वो क्वेश्चन आपको आया था, बट आपको पता आपने उस क्वेश्चन का क्या हाल किया। The easiest question in 5 marks and still you were not able to take that marks. Cutting नहीं करनी आ रही आपको, बनते तुम लोग सब बहुत इंटेलिजेंट हो कि हम बहुत स्मार्ट हैं, अब मोबाइल में स्मार्टनेस रह गई है। रिजल्ट शीट निकालूंगी ना अभी, लिस्ट पता चल जाएगा कौन कितने पानी में। सो 3.1 इज ओवर, नेक्स्ट बेटा 3.2 से पहले हमारे पास देयर इज वन टर्म। अच्छा, इसके पहले मैंने आपको डेटा बता दिया था, हमने रेंज कर लिया, फ्रीक्वेंसी भी बताया था आपको, फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन नहीं लिखवाई, राइट डाउन फ्रीक्वेंसी। कैन एनीवन टेल मी व्हाट डू यू मीन बाय फ्रीक्वेंसी, आपको डेटा गिवन है, व्हाट डू यू मीन बाय फ्रीक्वेंसी, सारे इकट्ठे बोलो, बाबा बाबा बाबा, 1 minute, जब एक बोलता तब सारे पीछे पीछे की कुछ भी बोले। The digit is occurring in the given data. Write down frequency, likho beta. The number of times the observation ya number kuch bhi is occurring in a given, जैसे आपको खूब सारे numbers given है, number 5 3 times आ रहा है, तो what is the frequency of 5 3, जो number जितनी बार आता है वो उसकी क्या होती है, frequency, right?
ये बात समझ में आ गई? जैसे देर आर सो मेनी नंबर्स, अ नंबर 10 इज अकरिंग 15 टाइम्स, सो व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ 10? द नंबर ऑफ टाइम्स एन ऑब्जर्वेशन इज अकरिंग इन द डेटा, दैट इज नोन एज द फ्रीक्वेंसी. जैसे टैली मार्क्स करवाया था ना टेबल, टैली मार्क्स के बाद जो क्या कॉलम बनाया था, फ्रीक्वेंसी, मतलब ये नंबर कितनी बार आ रहा है. ठीक है, इसके बाद बेटा मॉड, व्हाट इज द मॉड, हु विल टेल मी? दोबारा बोलो. इसका मतलब समझ आया तुझे? इसका मतलब क्या है? ऑफन का मतलब क्या होता है कृष्णा? व्हाट डू यू मीन बाय ऑफन? तुमने ऑफन बोला ना, ऑफन का मतलब क्या है? मैम पता नहीं. नो मैक्सिमम, हाँ कंटिन्यूअसली कई बार. ठीक है, ऑफन जो होता रहता है वो आपने बुक वाली डेफिनेशन नहीं करनी. मॉड क्या होता है? आपको डेटा गिवन है, जो नंबर सबसे ज्यादा बार आता है वो क्या होता है, उस क्वेश्चन का मॉड. अगर जैसे सो इधर लिखो पहले मॉड, अ नंबर विच कम्स, या विच अकर्स, कुछ भी लिख सकते हो. अ नंबर विच हैज मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, ऐसे भी लिख सकते हो. अ नंबर विच कम्स मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स इन अ गिवन डेटा, और यू कैन राइट डाउन अ नंबर विच हैज मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी. फॉर एग्जाम्पल, This is the observations. What is the mod in this case? 3 कितनी बार आ रहा है? 1, 2, 3. 7 कितनी बार आ रहा है? 1, 2, 3. So which number is occurring maximum number of times? So what is the mod? 3. जो ज्यादा बार आता है. मान लो 7 भी 4 बार आ रहा हो, 3 भी 4 बार आ रहा हो, 7 भी 4 बार आ रहा हो, then what is the mod? 3 7. Yes. Then what is this beta? Why are you not able to keep your bottle properly? Then 3 and 7 both are mod. अगर दो नंबर बराबर टाइम डेटा में आते हैं तो दोनों मॉड है. समझ आ गई? याद रहेगा? Write down. जो नंबर सबसे ज्यादा बार आता है वो मॉड होता है. जैसे यहाँ पर अगर मैं एक और 3 लिख देती हूँ तो इसका मतलब 3 कितनी बार आ रहा है? 5 बार. तो ये जो 5 है वो क्या है? जो 5 है वो क्या है? फ्रीक्वेंसी किसकी? 3 की. ठीक है, तू एक दिन में 5 बार मार्केट गया, मैं एक दिन में 3 बार मार्केट गई, तो तेरी मार्केट जाने की फ्रीक्वेंसी क्या है? 5. मेरे मार्केट जाने की फ्रीक्वेंसी क्या है? 3. अब समझ आ गई फ्रीक्वेंसी का मतलब? जैसे हम कहते हैं ना, ये तो फ्रीक्वेंट जाते हैं, वी फ्रीक्वेंटली गो टू मॉडल टाउन. कि हम तो फ्रीक्वेंटली, मतलब इसका मतलब ये भी होता है कि हम जाते रहते हैं. फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है जो ज्यादा बार, वैसे तो ये होता है कि हमारी फ्रीक्वेंसी, वी फ्रीक्वेंटली गो का मतलब, वैसे हम इन जनरल स्टेटमेंट में बोल देते हैं वी फ्रीक्वेंटली गो टू मॉडल टाउन, कि हम जाते रहते हैं. जैसे वही बात होगी मार्केट की, इफ आई गो 15 टाइम्स टू मॉडल टाउन इन अ मंथ एंड ही गोस 35 टाइम्स इन अ टू मॉडल टाउन इन अ मंथ, एक बार में दो दो चक्कर भी लगाता है ये. ठीक है,
So his frequency is 35, my frequency is 50. Okay? समझ आ गई? आगे हाँ. Any doubt? इसके बाद बेटा there is a term median. Write down. मीडियन का ना कई बुक्स में ना फॉर्मूला भी होता है. आपने फॉर्मूला नहीं करना. फॉर्मूला में कंफ्यूज होते हैं. एक मिनट, मीडियन करने से पहले हम ये मॉड के क्वेश्चंस कर लें, फिर रह जाएंगे. इधर देखो पेज नंबर 65. ट्राई दीज. देखो बेटा सब कुछ कॉपी पे नहीं लिखना होता, बुक खोलो, बुक पे ही करना है. ये देखो सबसे लास्ट में ट्राई दीज है, इसमें मॉड बताना है. देखो कौन सा नंबर सबसे ज्यादा बार आ रहा है. जैसे अब इसमें देख के नहीं पता चले, सपोज करो आपको देख के नहीं पता चल रहा, तो हम कैसे कर सकते हैं, रफ में या फेयर में? एक मिनट देखो, प्लीज लिसन टू मी. मान लो आपको एकदम से नहीं आ रहा, तो आपके पास नंबर 12 है, 13 है, 14 है, 15, 16, 17, 18, 19. ठीक है, तो आप गिन लो 12 कितनी बार आ रहा है. 1, 2, 3 टाइम्स. 14, 13, 4 टाइम्स है. वन टू थ्री फोर फाइव फिफ्टीन. एक बेटा इतना शोर नहीं मचाओ. 15 कितने टाइम्स है, कर लो काउंट. 15, 16, 17, 18, 19. So what is the mod? Because 15 is coming maximum number of times in the data. So the mod is 15. It is not compulsory to do like this. It is a way to calculate. Okay? Frequency नहीं पूछा. इसकी frequency 10 है. ठीक है? मॉड की डेफिनेशन लिखवाई तो है, नहीं लिखवाई? कनिष्क ये देखा, सेकंड क्वेश्चन में अपने आप ही देख लेना मॉड क्या है. ठीक है, बुक पे ही लिखना है, कॉपी पे नहीं. देन कम्स मीडियन. अब मीडियन समझो बेटा क्या होता है. मीडियन ना क्या चाहते हो बेटा? मीडियन समझो, जब भी क्वेश्चन आ जाए ना आपको गिवन ऑब्जर्वेशंस गिवन होंगी. ठीक है आदित्य, मुझे सुनो सिर्फ, अभी ऑब्जर्वेशंस गिवन होंगी और लिखा होगा फाइंड द मीडियन. द फर्स्ट स्टेप जो बच्चे अक्सर भूल जाते हैं, जिसकी वजह से सारा क्वेश्चन गलत होता है, व्हेनेवर एनी डेटा इज गिवन टू यू द फर्स्ट स्टेप इज टू अरेंज द डेटा इन असेंडिंग ऑर्डर. ठीक है, अभी In case of लिखो finding median, firstly always arrange the
the data. इन असेंडिंग ऑर्डर, चाहे असेंडिंग में करो चाहे डिसेंडिंग में, लेकिन आप एक ही फिक्स रखो, असेंडिंग में किया करो, असेंडिंग में किया करो। द फर्स्ट स्टेप इज टू अरेंज द डेटा इन असेंडिंग ऑर्डर। नाउ आई विल टेक एन एग्जांपल एंड विल टेल यू। जैसे हमारे 3.2 का फर्स्ट क्वेश्चन, Find the mod and median of this data. Are they same? सबसे पहले बेटा मैं डेटा लिखती हूं। These are the numbers given to us. Now, see, इसका मॉड क्या है? पहले मॉड देखें, 20 कितनी बार आ रहा है? 1, 2, 3, 24 टाइम्स, 19 एक ही बार है, 25, 23, 24, मतलब 20 ही आ रहा है। 20 is the number which is occurring, maximum number of times. So in this question, mod is 20. Now we have to find the median also. Likho pehle ye sara. Data likhe, mod is 20. Circle na bhi lagao, underline kar do. Na bhi karo, total karke, mujhe isse matlab hai. Ki mod kya? मॉड हमारा है 20। अब हमने फाइंड करना है बेटे मीडियन। सबसे पहले मैंने आपको बताया है कि मीडियन में क्या करना है, वी हैव टू अरेंज द डेटा इन असेंडिंग ऑर्डर। हम लिखेंगे असेंडिंग ऑर्डर। एक मिनट रुको, मैं आपको छोटे नंबर्स लेके समझा दूं एक बार। जैसे मान लो आपके पास बेटा ये ऑलरेडी असेंडिंग ऑर्डर में है, मीडियन मींस द मिडल मोस्ट नंबर, बीच वाला नंबर। ये असेंडिंग ऑर्डर में है, कितनी ऑब्जर्वेशंस है? 1, 2, 3, 4, 5। एक एक छोड़ा, एक एक और, एक नंबर बच गया सेंटर में। सो व्हाट इज द मीडियन? 3। अगर ऐसे हो, इवन नंबर्स हो, मतलब 1, 2, 3, 4, 5, 6, फिर ये एक एक काटा हमने, एक एक और काटा, बीच में कितने बचे, नंबर बचे? सो द मीडियन इज व्हाट? मॉड तो लग पाता है कि दो नंबर अगर बराबर टाइम आ रहे हैं तो वो दोनों मॉड है। मीडियन में क्या होता है, इफ द नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आर इवन, तो हमेशा दो नंबर सेंटर में रहते हैं, तो मीडियन क्या होता है, उन दोनों को प्लस करके डिवाइडेड बाय 2, 7/2 दैट इज 3.5। मीडियन समझ आया? मीडियन मतलब मिडिल मोस्ट नंबर। अगर तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस ऑड है तो बराबर बराबर साइड से कट जाती है, बीच वाला मीडियन। अगर इवन है तो बराबर बराबर साइड से छोड़कर बीच में दो नंबर्स बचते हैं, मीडियन होता है दोनों का प्लस डिवाइडेड बाय 2। क्या ना समझ आई बात? दो नंबर्स है, ठीक है, दो ही होते हैं, ज्यादा नहीं हो सकते ना, दो ही छटेंगे। चलो असेंडिंग ऑर्डर में करो, 5, 9, 10, 15, 16, 19, कितनी बार है? 4 times। तो 4 times है तो 4 times लिखना है। हाँ है क्या? 5 एक बार, 10 भी एक बार, अंडरलाइन करते जाना है ऐसे, ताकि फिर बेटा क्या बैठो समझो। एक बार 5 लिख दिया, एक बार 9 लिख दिया, अंडरलाइन करते जाना, उससे नंबर नहीं छूटता कोई।
then 10, then 12, 15, 16, where is 19, 28, 2, 3, 23 भी तो है, 23, 24, और 25, डिवाइड किया 7/2। अब देखो, एक दो तीन चार इधर से छोड़े मैंने, एक दो तीन चार इधर से, अब फिर एक इधर से, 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 सो द मीडियन इन दिस केस इज 20। सो आर दे सेम? यस। All right, students. Online attendance, I have marked. See you tomorrow.